ये देखिए हमने इस तरह से बना दिया है। ये फ्लोर मैट बनाने के लिए आपको चाहिए कोई भी पुरानी टी शर्ट या पुरानी लेगिंग जो भी आपके पास है वो, और एक छोटी सेफ्टी पिन। बस इन्हीं दो चीज़ों से ये रग बनेगा। सबसे पहले हमें क्या करना है, जो भी आपके पास पुरानी टी शर्ट हो या पुरानी लेगिंग हो उसमें से पहले हमें टी शर्ट या लेगिंग यार्न बनाना है। इसमें से 1 इंच की स्ट्रिप काटनी है आपको। इस तरह से, और इसे स्ट्रेच करना है। तो ये आपका इनफ लॉन्ग है। आपने जितना लंबा रग बनाना हो आप उतना लंबा इसको कटिंग कर सकते हैं, या इसे अगर आपको और लंबा इसे बनाना है फ्लोर मैट को तो आप यहाँ से और इसमें जोड़ सकते हैं। ये हैं 1, 2, 3, इसे यहाँ पे नॉट कर दीजिए। और इस तरह से बना लीजिए इसे। इस तरह से पिंक लेगिंग में से हमने कट किया है। इस तरह से सेफ्टी पिन लगानी है इसमें, और ये जो हमने इस तरह से ये बनाए थे इस तरह से आप सारे बना लेंगे। जितनी आपको लेंथ चाहिए आप उतनी लेंथ का बना सकते हैं, हमने इतनी लेंथ का बनाया है। आपको जितनी लेंथ चाहिए, इसकी विड्थ चाहिए, सॉरी जितनी विड्थ चाहिए उतना आप इसे लंबा बना सकते हैं। अब हमें इन्हें आपस में ज्वाइन करना है। वो कैसे ज्वाइन करना है, सिर्फ एक में से लेना है इस तरह से, इसे नॉट कर लीजिए। अब इसमें से इस तरह से तरह से ये देखिए, ये हमने इसे पूरा इसी तरह से ज्वाइन कर लिया। अब हमें ये जो ये ज्वाइन करना है ये भी इसी तरीके से हमें ज्वाइन करना है। इसी तरीके से हमें ज्वाइन करना है जैसे हमने पहले वाला किया था। इस तरह से
सिर्फ ये ऊपर वाले के साथ ज्वाइन करना है इस तरह से। इस तरह से फिर ये हमें एक साइड वाला लेना है। सिर्फ ऊपर वाले में से निकाल रहे हैं, देखिए इस तरह से। इस तरह से, और इसमें भी आपको कॉर्नर वाले में डालना है इस तरह से। ये इस तरह से बैक साइड से बन रहा है, ये फ्रंट साइड से बन रहा है। इसी तरह से आप इसे पूरा कंप्लीट कर लीजिए, और इसी तरह से इसमें हम आगे जोड़ जोड़ के इसे पूरा बना लेंगे। ये देखिए हमने दूसरा भी जोड़ लिया इसके साथ। इसी तरह आप इसे आगे जोड़ते रहिए और इसे कंप्लीट कर लीजिए। आप जितना बड़ा बनाना चाहते हैं उतने इसमें कलर का बनाया था, और हमने येलो कलर का इसके साथ जोड़ दिया है। तो इस तरह आप जो भी कलर आपके पास अवेलेबल हो, जिस कलर की भी लैगिंग, वो आप इससे जोड़ सकते हैं। ये देखिए हमने इस तरह से बना दिया है। ये इजली वॉशेबल है। अब इस आप जितना बड़ा इसे बनाना चाहते हैं, इसके साइड साइड पे यहाँ पे जोड़ जोड़ के इसी तरह से आप इसे बड़ा रंग बना सकते हैं।